बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टुडे वी विल टॉक अबाउट फिश लिवर फ्रॉम द कोर्स ऑफ प्रिंसिपल ऑफ फिश बायोलॉजी। इंट्रोडक्शन। नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट फिश लिवर। इंट्रोडक्शन। द लिवर इज़ अ लार्ज वाइटल ऑर्गन प्रेजेंट इन ऑल फिश। इट इज़ लोब्यूलर एंड ग्लैंडुलर ऑर्गन इन द एब्डोमेन ऑफ वर्टिब्रेट्स। इट कैरी आउट डिफरेंट एसेंशियल टास्क। इट इज़ अ डेफिनेशन ऑफ फिश लिवर। मीन्स दैट लिवर इज़ एन असेंशियल पार्ट ऑफ फिश बॉडी that helps to maintain the fish biochemistry by performing many essential functions like detoxification, digestion and purification of blood etc. The liver of fishes is a dense organ ventrally located in the cranial region of the general cavity. Its size, shape and volume are adapted to the space available between other visceral organs. It means that liver is a solid organ that is located in the cranial region of the body cavity. Its size and volume depend on the body cavity and space available in them for their accommodation, so their shape will accordance to the space in the body cavity. In short, you can say that fish liver adapt their shape according to the space that is available in their body cavity. Now looked upon some anatomical features of fish liver. A reddish brown bilobed organ located in the anterior and left lateral portion of the body cavities. It means that fish liver is reddish brown in color and it is a bilobed organ that is interiorly located in the cranial region, which is we already discussed, and laterally it is located in the left side of the body. It has two unequal size lobes like right lobes and left lobe. Left lobe is larger than right lobes. Its size and shapes varies among the species. The liver has two surfaces, a convex diaphragmatic surface, a relatively flat or even concave visceral surface. Upper surface is concave beneath the diaphragm and lower surface is flat and concave that is present between the visceral organs. Here are some structure associated with livers that helps the liver to perform their function, like gallbladder and bile duct. What is gallbladder? A gallbladder, thin wall sac embedded in the liver. Its primary function is to store and concentrate bile, a yellow brown digestive enzyme produced by the liver. Bile duct carry bile from the gallbladder and empty into the upper part of small intestine where they emulsify the fat. Here is the diagram of fish liver. You can see that it has two lobes, left lobe and right lobes, that are reddish brown in color. It is present in the left side of the body cavity between different visceral organs. Here we will talk about physiology of fish liver. This important organ has a number of functions. It assists in digestion by secreting enzymes that break down fats and also serve as a storage area for fats and carbohydrates. The liver also is important in the destruction of all blood cells and in maintaining proper blood chemistry, as well as playing a role in nitrogen excretion. Now I will explain this paragraph. Fish liver is an important organ that helps in detoxification by removing toxic substance and by destroying all blood cells and maintain the blood chemistry. That's why it is also called blood purifier. It also plays a role in digestion by secreting bile that is stored in gallbladder until the bolus passes the stomach, at which time the bile is expelled into the intestine where it emulsifies the fat because it contains digestive enzyme necessary for digestion. In short, you can say that fish liver has important role in anabolism and catabolism of amino acid absorbed during digestion. It is also the site of storage of food in the form of glycogen. Here are some importance of fish liver. It is very convenient and contain a great combination of omega 3 fatty acid, vitamin A and vitamin D. They are good source of polyunsaturated fatty acid, which are beneficial to health, and jews are one of the fish whose livers contain the highest level of these substances. Means that those fishes which contain omega 3 fatty acid are very important for the human health. And jews are the small fishes which has commercial importance because they contain large amount of
ओमेगा 3 फैटी एसिड एंड पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड. कोड लिवर विच आर यूज टू प्रोड्यूस द वेल नोन मेडिसिनल ऑयल. इट मे प्रोवाइड यू विद हेल्थ बेनिफिट्स लाइक अ स्ट्रॉन्ग बोन्स, रिड्यूस इन्फ्लेमेशन एंड लेस जॉइंट पेन फॉर दोज विद रेमेटेड एथराइटिस. तो स्टूडेंट यहाँ पे एग्जाम्पल बताएगी या कोड लिवर की, जिसका ऑयल जो है वो बेनिफिशियल है ह्यूमन्स के लिए फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ डिफरेंट डिजीज स्पेशली अर्थराइटिस. द लिवर ऑफ एडिबल फिश आर गुड सोर्स ऑफ लॉन्ग चेन पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड, स्पेशली दोज इन द ओमेगा 3 फैमिली सच एज इकोसा पेंटानोइक एसिड एंड डिकोसा हेक्सोनोइक एसिड. दिस फैटी एसिड आर यूज टू प्रिवेंट एंड ट्रीट वेरियस कंप्लेंट्स सच एज सम काइंड ऑफ कैंसर, डिप्रेशन, अल्जमाइड डिजीज, शिजोफ्रेनिया, बिहेवियरल प्रॉब्लम एंड कार्डियोवास्कुलर डिजीज. मीन्स दैट दिस फैटी एसिड आर वेरी यूजफुल फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ ऑल दीज डिजीज. स्टडी सजेस्ट दैट फिश लिवर कंटेन बेनिफिशियल फैटी एसिड. एज अर्लियर फिशिंग इंडस्ट्री यूजली डिस्कार्ड फिश लिवर, बट अ टीम ऑफ रिसर्चर कन्फर्म दैट दे आर अ गुड सोर्स ऑफ पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड लाइक इकोसा पेंटानोइक एंड इकोसा हेक्सोनोइक एसिड. दिस फैटी एसिड हैव अ हेल्थ इम्पोर्टेंस. यानी जब लोगों को नहीं पता था कि लिवर की क्या इंपॉर्टेंस है, तो इस लिवर को डिस्कार्ड कर दिया जाता था. लेकिन स्टडी ने ही कन्फर्म किया दोज फिशेज विच कंटेन ओमेगा 3 फैटी एसिड आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ह्यूमन हेल्थ. तब से इन फिशेज के लिवर को स्पेशली यूज़ किया जाता है फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ डिफरेंट डिजीज. नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट सम फिशेज विच कंटेन ओमेगा 3 फैटी एसिड विच आर बेनिफिशियल टू हेल्थ. दीज फिशेज आर कॉल्ड फैटी फिश. फैटी फिश इज रिच इन ओमेगा 3 फैटी एसिड विच आर द गुड फैट दैट हेल्प टू रिड्यूस इन्फ्लेमेशन. दिस फैट मे बी स्पेशली हेल्पफुल इन द लिवर एज दे अपीयर टू प्रिवेंट द बिल्डअप ऑफ एक्सेस फैट एंड मेंटेन एंजाइम लेवल इन द लिवर. मीन्स दैट दीज आर द फिशेज विच आर वेरी यूजफुल टू प्रिवेंट एक्सेस डेपोजिशन ऑफ फैट ओवर लिवर, मीन प्रिवेंट फ्राम फैटी लिवर एंड हेल्प टू रेगुलेट द एंजाइमेटिक ऑफ एक्टिविटी ऑफ लिवर. इसका मतलब ये है कि ये लिवर को जो है ना वो फैटी नहीं होने देती, यानी लिवर के ऊपर फैट को डिपॉजिट नहीं होने देती, जिसकी वजह से उसकी इंजाइमेटिक एक्टिविटी बेटर रहती है और इंजाइमेटिक एक्टिविटी को रेगुलेट करते हैं फैटी एसिड. फैटी फिश जो होती है उसमें ओमेगा 3 फैटी एसिड रिच अमाउंट में प्रेजेंट होता है. दैट्स वाई स्टडी रिकमेंड फिश कंजप्शन 2 or more times ईच वीक. हेयर आर सम फिशेज विच कंटेन ओमेगा 3 फैटी एसिड लाइक एंचीज, बटरफिश, कार्प, ईल, हेरिंग, मैकरल, सालमन, सार्डाइंस, वाइट फिश. हेयर आर सम स्किनी फिशेज विच कंटेन लेस अमाउंट ऑफ अनसेचुरेटेड फैटी एसिड. द स्टडी फोकस्ड ऑन 12 काइंड ऑफ फिश दैट आर कॉमनली ईटन इन साउथ ईस्टर्न स्पेन सच एज हेक, शॉर्टफिन, मैको, यूरोपियन पेलजर्ट. द लिवर्स ऑफ द ग्रेट वीवर एंड द यूरोपियन एंचोवी वर दोज दैट शोड अप द हाइएस्ट लेवल ऑफ द हाइएस्ट लेवल ऑफ पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड. यहाँ पे स्पेशली उन फिशेज के बारे में बताया गया जिनमें 51 to 47% जो है टोटल फैटी एसिड प्रेजेंट होते हैं. ये साउथ ईस्टर्न स्पेन में ये फिशेस पाई जाती हैं और इनके लिवर में पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड प्रेजेंट होता है. इन एडिशन ऑल दिस फिशेस हैड अ कम्बिनेशन ऑफ ओमेगा 3 एंड ओमेगा 6 फैटी एसिड दैट वाज बेनिफिशियल फॉर ह्यूमन कंजप्शन. यानी इनके पास ओमेगा 3 एंड ओमेगा 6 का कम्बिनेशन ऑफ फैटी एसिड प्रेजेंट होते हैं जो कि ह्यूमन हेल्थ के लिए बेनिफिशियल है, स्पेशली इन द केस ऑफ लिवर ऑफ ब्लू वाइटिंग माइक्रोमिस्टियस पोटैसो. Here are some selected fishes that contain excess amount of omega 3 contents like herrings which contain 2040 mg omega 3 fatty acid, tuna contain 1380 mg, salmon contain 750 mg, mackerel contain 630 mg, eels contain 260 mg, carp 190 mg, halibut 140 mg and roach contain 140 mg of omega 3 fatty acid. There are some anatomical variation in fish liver like telostyle liver. In many telostyle species, the liver is divided into 3 lobes, however no lobulation was recognized in some telostyle. Some studies suggest that there is no lobulation of fish liver, while some studies suggest that telostyle liver has 3 lobes. The hepatic parenchyma in fish is made up of 2 cellular plates surrounded by sinusoids, means that fish hepatic cells
contain parenchyma cells that made cellular plates and surrounded by sinusoid. What is sinusoid? Sinusoid are vessels formed in livers, irregularly shaped vessels that carry blood from the portals or periphery regions and deliver to the central vein. यानी पेरिफेरल रीजन से सेंट्रल वेन की तरफ ब्लड को ट्रेवल करने के लिए सिनोसाइड वेन्स होती है जो कि सराउंड करती है पेरेन्काइमा सेल्स को, और पेरेन्काइमा सेल्स जो होते हैं वो सेलुलर प्लेट की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, यानी एक कॉर्ड सी बना लेते हैं. बिटवीन टू नेबरिंग सिनोसाइड द हिपेटोसाइट्स आर अरेंज्ड एज कॉर्ड जनरली 2 सेल इन थिकनेस, और इनकी थिकनेस जो होती है 2 सेल की लेयर्स से होती है. दिस कॉर्ड एक्सटेंड बिटवीन सेंट्रल एंड पोर्टल जोन, और ये एक्सटेंड होते हैं पोर्टल टू सेंट्रल जोन जोन तक, ये जो कॉर्ड होती है एक्सटेंड होती है फिश लीवर की. नाउ वी विल डिस्कस द स्ट्रक्चर ऑफ नाइल तिलापिया लीवर. द लीवर ऑफ नाइल तिलापिया इज अ लार्ज ऑर्गन एंड हैज़ अ 2 लोब्स. नाइल तिलापिया के लीवर के 2 लोब्स होते हैं. लेफ्ट लोब इज बिगर एंड स्प्रेड थ्रू आउट ऑलमोस्ट द इंटायर कॉर्पोरियल कैविटी. कॉर्पोरियल मीन बॉडी कैविटी, यानी इसका लेफ्ट लोब जो होता है वो लार्ज इन साइज होता है और पूरी बॉडी कैविटी के अंदर स्प्रेड यानी फैला हुआ होता है. एट द विजरल फेस इट हैज़ द इंप्रेशन ऑफ द इंटेस्टाइन, एंड विजरल साइड पे इसके इंटेस्टाइन प्रेजेंट होता है. हेयर आर सम अल्ट्रा स्ट्रक्चरल करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द लीवर ऑफ ओरियोक्रोमस नाइलोटिकल्स आर इन अकॉर्डेंस विद द ऑब्जर्वेशन अटेंड बाई डिफरेंट साइंटिस्ट. अकॉर्डिंग टू गोंजालेस एट ऑल द हिपेटोसाइट्स इन द फिश आर रिलेटिवली पोअर इन ऑर्गेनेल्स, सजेस्टिंग अ लो सिंथेटिक एक्टिविटी फॉर सिक्रेटिंग प्रोटीन इन हिपेटोसाइट ऑफ वेरियस फिश. अ क्लासिकल फीचर इज द हाई कंटेंट ऑफ ग्लाइकोजन विच फील मोस्ट ऑफ द साइटोप्लाज्म. हाउएवर कंपेयर्ड विद दोज ऑफ मैमल फिश हिपेटोसाइट डू नॉट मेटाबलाइज मच ग्लाइकोजन. इसका मतलब ये है कि फिश के लिवर के जो सेल होते हैं यानी हिपेटोसाइट जो होते हैं उसमें लोअर अमाउंट ऑफ ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट होते हैं, जिसकी वजह से इसकी एक्टिविटीज स्लो हो जाती है, सिंथेटिक एक्टिविटीज़, और सिक्रेटी प्रोटीन कम प्रोड्यूस होती है. यही वजह है कि मैमल की निस्बत फिश हिपेटोसाइट में लार्ज अमाउंट ऑफ ग्लाइकोजन प्रेजेंट होता है, यानी रिच अमाउंट ऑफ ग्लाइकोजन होती है, स्टोर होती है ग्लाइकोजन, क्योंकि फिश इसको कम मेटाबलाइज करती है एज कम्पेयर टू मैमल्स बिकॉज इट कंटेन लेस अमाउंट ऑफ ऑर्गेनेल्स. हेयर आर सम रेफरेंसेस.